वेलकम व्यूवर्स, वेलकम टू माई चैनल द लर्निंग नेवर एंड्स विद गीता। सो स्टूडेंट्स, टुडे आई हैव कम विद चैप्टर 2 पॉलीनोमियल्स ऑफ क्लास 9th। आई शैल कवर नाउ टॉपिक्स ऑफ क्लास 9th टुडे ऑनवर्ड्स। सो लेट्स डिस्कस पॉलीनोमियल्स। बिफोर स्टार्टिंग दिस सेशन, इट्स माई हम्बल रिक्वेस्ट फॉर माई व्यूअर्स एंड माई स्टूडेंट्स, काइंडली सब्सक्राइब माई चैनल एंड इफ़ यू लाइकिंग माई वीडियो लाइक इट and press the bell button as well for further notification of new videos. And with this class 9th, I shall cover all topics of class 9th, important topics, and any sort of discrepancies or problem you people are facing, you just write me, you just give me a feedback. It is a sort of note motivation for me, and write me up, give me comments, and I'll definitely help you out. So let's start with polynomials. Students, polynomials, you must have read in your class, earlier classes. Polynomial is the algebraic expression which consists of variables, right? Variables उसमें होते हैं, जैसे x, y, algebraic terms होती हैं उनमें, right? तो they are having number of terms. It may be a one term, two term or three terms. According to them, their name is, we have given them name. Polynomial of one term is called monomial. And a polynomial with two terms, जिसकी two terms होंगी, that is called binomial. With three terms are called cubic polynomial, right? तो trinomial भी उसे कहा जाता है. In this way, we are going to cover all this important terms in this chapter. So देखिए, first you see, you have studied algebraic expression. Algebraic expression होती है, आप कुछ ऐसी formulas पता ही हैं, जिसमें x y formulas, x plus y square. It is, we know that you should remember this, x plus y ka whole square is equal to x square plus 2xy plus y square. Ya isko hum ab bhi likh lete hai, a plus b ka whole square is equal to a square plus 2ab plus b square. And similarly, x minus y square hota hai, x square minus 2xy plus y square. X square minus y square ka, individually it is equal to x plus y, x minus y. So these are the algebraic identities, right? तो इन्हीं algebraic identities को हम further, they are having a different terms, they are called polynomials. So poly means many, nomial means terms, right? तो इसी से इसको polynomials बोला जाता है, algebraic expressions को. So let us understand, ये अब ये जो polynomials में ये constants होते हैं a, b, c, right? तो ये जो होते हैं, दे आर कॉन्स्टेंट, इनकी वैल्यू जो होती है, दे आर नॉट चेंजिंग. एक्स वाई क्या मतलब, जो उनके सामने जो कॉन्स्टेंट्स होते हैं, कॉफिशेंट्स होते हैं, राइट, दे आर हैविंग कॉन्स्टेंट वैल्यूज़. सो वेरिएबल्स एक्स वाई जी जो होते हैं, दे कीप ऑन चेंजिंग देयर वैल्यूज़, राइट. तो इसी वजह से इनको हम वेरिएबल्स कहते हैं, बिकॉज वेरिएबल्स दे. सो लेट अस अंडरस्टैंड फ्रॉम दिस. देखिए, गिवन x square plus 2x in the polynomial x square 2x, right? अभी ये जो है, ये जो polynomial है, it is has only one variable, x में है, right? अब it is it has, but इसमें terms कितनी है, एक x square है, दूसरी 2x है, means two terms है. So two terms वाला polynomial जो होता है, that is called binomial. अभी लेकिन it has how many variables, variables इसमें one है, that is x only, with one variable. तो ये polynomial with one variable हो गया, राइट, जिसमें जितने वेरिएबल होते हैं उतना उसका काउंट होता है. सो लाइक एक्स स्क्वायर प्लस टू एक्स इज ए पॉलीनोमियल विथ वन वेरिएबल. एंड अगर हम नेक्स्ट देखें, सो द वेरिएबल्स विच आर हैविंग ओनली वन वेरिएबल, सॉरी, पॉलीनोमियल्स विच आर हैविंग वन वेरिएबल आर कॉल्ड द सिंगल वेरिएबल, राइट, विद द पॉलीनोमियल इन वन वेरिएबल पॉलीनोमियल. जैसे अभी आपकी, फॉर इंस्टेंस, एग्जाम्पल लीजिए, x क्यूब माइनस एक्स स्क्वायर प्लस 4x प्लस 7, राइट. अब इनमें सिर्फ x है, तो दिस इज़ ए पॉलीनोमियल विथ वन वेरिएबल. किसी अभी 3y स्क्वायर प्लस 5y, इसमें y वेरिएबल है, राइट, और t स्क्वायर प्लस 4, इसमें t वेरिएबल है, राइट. तो एक एक वेरिएबल है, तो ऑल दीज एक्सप्रेशंस आर कॉल्ड दी पॉलीनोमियल विथ वन वेरिएबल. सो अब इन पॉलीनोमियल के, फॉर एग्जाम्पल, आप ये एग्जाम्पल लेंगे, टेक दिस, माइनस एक्स क्यूब प्लस 4x स्क्वायर प्लस 7x माइनस 2, राइट. अभी ये पॉलीनोमियल है विद वन वेरिएबल, लेकिन अभी इनके कॉफिशेंट्स क्या होते हैं, जैसे x का अगर देखा जाए, माइनस एक्स क्यूब का क्या कॉफिशेंट है, इसके आगे जो है माइनस वन इज़ द कॉफिशेंट. तो माइनस वन कॉन्स्टेंट है, तो माइनस वन इज़ द कॉफिशेंट ऑफ एक्स क्यूब, एंड 4 इज़ द कॉफिशेंट ऑफ एक्स स्क्वायर,
7 इज द कोफिशियंट ऑफ x एंड -2 इज द कॉन्स्टेंट इटसेल्फ. तो ये जो कॉन्स्टेंट्स होते हैं दीज आर कॉल्ड द कोफिशियंट ऑफ द पॉलिनोमियल. कोफिशियंट मीन्स दीज हैव कॉन्स्टेंट वैल्यूज, इनकी वैल्यू जो है वो वही रहती है सेम एंड इट डजेंट चेंज. और लेकिन वेरिएबल्स की वैल्यू जो है इट कीप ऑन चेंजिंग. क्लियर स्टूडेंट्स? अभी आ जाइए एक्स कोफिशियंट ऑफ एक्स रेज टू पावर 0. जैसे -2 है, अगर इस वेरिएबल में -2 क्या है, -2 इज ए नॉन जीरो पॉलिनोमियल. अब -2 जो है वो कांस्टेंट है, बट इसको नॉन जीरो पॉलिनोमियल भी कहा जा सकता है क्योंकि इसकी वैल्यू इज -2. अगर इसके साथ एक्स रेज टू पावर 0 लगा दें तो एक्स रेज टू पावर 0 जो होता है वो 1 होता है, राइट? तो एक्स रेज टू पावर 0 इसका हो गया इज द वेरिएबल ऑफ -2. क्लियर? तो कोफिशियंट ऑफ एक्स रेज टू पावर 0 का अगर देखा जाए तो वो होगा -2. और इसको 2 इज ऑल्सो ए पॉलिनोमियल. इनफैक्ट 2, -5, 7 एटसेट्रा आर एग्जाम्पल ऑफ इनको कॉन्स्टेंट पॉलिनोमियल कहा जाता है क्योंकि द कॉन्स्टेंट पॉलिनोमियल 0 इज कॉल्ड द जीरो पॉलिनोमियल. अगर 0 है बिकॉज 2, -5, 7 दे आर नॉन जीरो, तो इनको कॉन्स्टेंट पॉलिनोमियल्स कहा जाता है. अगर 0 है तो दैट इज कॉल्ड जीरो पॉलिनोमियल. क्लियर स्टूडेंट्स? अब हमें एक वन इम्पॉर्टेंट पॉइंट क्या है, देखिए जो पॉलिनोमियल्स जो एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन इस फॉर्म में होती हैं, एक्स प्लस 1 ओवर एक्स, अंडर 3 प्लस एक्स एंड क्यूब रूट ऑफ वाई प्लस मीन्स 1/3 ऑफ वाई प्लस वाई स्क्वायर, क्या ये पॉलिनोमियल्स हैं? फ्रॉम वेयर डू वी डिसाइड दैट इट इज़ अ पॉलिनोमियल और नॉट? पॉलिनोमियल के लिए हमें क्या चाहिए होता है कि जो एक्स की जो डिग्री होती है दैट शुड बी ए होल नंबर. होल नंबर आपको पता है नंबर रेंजिंग फ्रॉम 0 टू इन्फिनिटी, पॉजिटिव नंबर, 0 से लेके पॉजिटिव, ऑल नेचुरल नंबर्स फ्रॉम स्टार्टिंग फ्रॉम 0. तो वो अगर डिग्री आती है एक्स की देन दैट इज़ ए पॉलिनोमियल. अगर वो नहीं है देन इट इज़ नॉट ए पॉलिनोमियल. फॉर एग्जाम्पल फर्स्ट देखिए एक्स प्लस 1 ओवर एक्स, तो एक्स प्लस 1 ओवर एक्स की है इज इक्वल टू एक्स और 1 ओवर एक्स को माइनस एक्स लिखा जा सकता है. अभी यहाँ पे एक्स की जो पावर है सेकेंड एक्स की दैट इज़ -1, सो दैट इज़ नॉट ए होल नंबर, राइट? तो इट इज़ नॉट ए पॉलिनोमियल. मीन्स द एक्सपोनेंट ऑफ द एक्स शुड बी द होल नंबर. तो अब सेकेंड एग्जाम्पल, सेकेंड केस कंसिडर कीजिए, अंडर रूट एक्स प्लस 3. अंडर रूट एक्स प्लस 3 का देखा जाए तो एक्स की पावर जो है 1/2 होगी, तो 1/2 इज़ अ रैशनल नंबर, राइट? तो इट इज़ नॉट अ होल नंबर, सो इट मीन्स अगेन दिस इज़ नॉट ए पॉलिनोमियल. नाउ थर्ड केस, 1/3 ऑफ वाई प्लस एक्स रेज टू वाई प्लस वाई स्क्वायर. नाउ द पावर ऑफ फर्स्ट टर्म ये वाली अगर y की देखी जाए, दिस वन दैट इज़ 1/3, राइट? तो 1/3 इज़ अगेन अ रैशनल नंबर, इट इज़ नॉट ए होल नंबर, सो दिस इज़ ऑल्सो नॉट ए पॉलिनोमियल. तो ये चीज़ों से हमने डिसाइड करना है. यही इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि फॉर पॉलिनोमियल द डिग्री ऑफ द एक्स शुड बी इन होल नंबर, राइट? अगर उसके साथ साथ वाले एक्स की होल नंबर है लेकिन टू टर्म्स हैं, एक एक्स की होल नंबर नहीं है दूसरे की है, तो हमने वही कंसिडर करनी है जिसकी नहीं है. क्लियर? तो यू मीन्स द डिग्री ऑफ होल एक्स वेरिएबल्स शुड बी इन द होल नंबर्स. सो लेट अस मूव फर्दर. देखिए क्या इंपॉर्टेंट है इस टॉपिक में, द डिग्री ऑफ ए नॉन जीरो कॉन्स्टेंट पॉलिनोमियल इज 0. जैसे 2 है, राइट? एग्जाम्पल यहाँ पे इस एग्जाम्पल 1 में आप थर्ड पार्ट देखिए 2 है, तो 2 अगर देखा जाए दिस इज ए कॉन्स्टेंट पॉलिनोमियल है. लेकिन अभी पॉलिनोमियल कैसा होगा, ये तो कॉन्स्टेंट नंबर भी बोल सकते हैं. अब कॉन्स्टेंट पॉलिनोमियल के लिए अगर हम इसके साथ 2 एक्स रेज टू पावर 0 लगा दें देन इट इज़ ए कॉन्स्टेंट पॉलिनोमियल. देखिए 2 कॉन्स्टेंट है, एक्स रेज टू पावर 0, एनीथिंग किसी भी वेरिएबल की जो पावर 0 होती है वो 1 के बराबर होती है. तो एक्स रेज टू पावर 0 इज इक्वल टू 1, राइट? तो 2 × 1 2 रह गया, तो अब ये पॉलिनोमियल बन गया. तो जो भी कॉन्स्टेंट पॉलिनोमियल होता है उसकी जो डिग्री होती है वो 0 होती है, राइट? तो डिग्री ऑफ ए नॉन जीरो कॉन्स्टेंट पॉलिनोमियल इज 0. क्लियर स्टूडेंट्स? जैसे अभी फॉर एग्जाम्पल यहीं आप यहाँ से देखिए, सो द डिग्री ऑफ द पॉलिनोमियल 3x रेज टू पावर 7 -4x रेज टू पावर 6 प्लस x रेज टू पावर प्लस x प्लस 9. तो डिग्री इसकी क्या हुई, जो हाईएस्ट पावर होगी दैट इज द डिग्री ऑफ दैट पॉलिनोमियल. तो 3
3x^7 - 4x^6. मैं अभी आपको मेक यू अंडरस्टैंड. सो माई डियर स्टूडेंट्स, लेट अस अंडरस्टैंड फ्रॉम द बोर्ड. फॉर एग्जाम्पल देखिए, हमारे पास है एक्स प्लस वन ओवर एक्स. लेट अस रिवाइज कर लेते हैं पूरा पीछे वाला. एक्स प्लस वन ओवर एक्स को हमने ये देखना है कि ये पॉलिनॉमियल है कि नहीं है. तो देखिए, एक्स प्लस एक्स माइनस वन इसको लिख सकते हैं. नाउ द पावर ऑफ दिस, डिग्री ऑफ दिस एक्स इज माइनस वन, नेगेटिव में है दोस्तों, ये होल नंबर नहीं है. दैट मीन्स सच टर्म्स, दीज एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन इज नॉट ए पॉलिनॉमियल, राइट. तो हमने यही देखना है. अब इस एक्स की तो बेशक एक्स रेस टू पावर वन कह सकते हैं, बट इस एक्स की एक्स रेस टू पावर माइनस वन है, तो दिस इज नॉट ए होल नंबर, नॉट ए पॉलिनॉमियल. होल नंबर होना चाहिए डिग्री ऑफ एक्स. क्लियर स्टूडेंट्स? सो लेट अस अंडरस्टैंड फ्रॉम दिस एक्सप्रेशन. लेट 3x^7 - 4x^6 प्लस एक्स प्लस 9. अब इसकी डिग्री कितनी होगी? तो हाईएस्ट नंबर जो होता है x^7 इज़ द डिग्री ऑफ द पॉलिनॉमियल. अब ये पॉलिनॉमियल की जो डिग्री है वो 7 है. क्लियर? हाईएस्ट. अब इसकी टर्म्स कितनी है देखिए, 1, 2, 3, 4. सो इट हैज़ 4 टर्म्स. क्लियर स्टूडेंट्स? अब इसकी 4 टर्म्स हो गई. डिग्री इसकी हाईएस्ट जो एक्सपोनेंट होता है x का, दैट इज़ द डिग्री. 7 इसकी डिग्री हो गई और टर्म्स इसकी 4 हो गई. नाउ लेट अस कंसिडर एग्जाम्पल. समझ लीजिए, कोई भी पॉलिनॉमियल है, दैट इज़ 9. अगर 9 है, अगर आप कहोगे कि 9 इज़ ए कांस्टेंट नंबर, यस ये कांस्टेंट नंबर है, तो अगर इसको पॉलिनॉमियल बनाना है, पॉलिनॉमियल भी कह सकते हैं, तो इट इज़ ए 0 डिग्री पॉलिनॉमियल. अगर इसके साथ एक्स रेस टू पावर 0 लगा दो, देन इट इज़ ए पॉलिनॉमियल. पॉलिनॉमियल कैसे? क्योंकि एक्स रेस टू पावर 0, एनीथिंग रेस टू पावर 0 जो होता है वो 1 होता है. क्लियर? तो 9 × 1 अगेन ये 9 रह गया. इसको 9 भी लिख सकते हैं, इसको एक्स रेस टू पावर 0 भी लिख सकते हैं. क्लियर स्टूडेंट्स? तो द डिग्री ऑफ नॉन, दैट इज ये इसीलिए बोला गया कि द डिग्री ऑफ नॉन जीरो कॉन्स्टेंट पॉलिनॉमियल. अब ये है तो कॉन्स्टेंट है, 9 इज ए कॉन्स्टेंट, राइट. नॉन जीरो है ये, नॉन जीरो कॉन्स्टेंट पॉलिनॉमियल की डिग्री कितनी? अब इसकी डिग्री कितनी है? 0. क्लियर? तो डिग्री, अब इस पॉलिनॉमियल की डिग्री कितनी है? वो है 0. तो डिग्री ऑफ नॉन जीरो कॉन्स्टेंट पॉलिनॉमियल इज 0. यहाँ से अंडरस्टैंड करना है हमने. क्लियर स्टूडेंट? सो लेट अस डिस्कस, हम थोड़े से क्वेश्चंस भी डिस्कस कर लेते हैं फ्रॉम एग्जांपल्स. सो फाइंड द फर्स्ट एग्जांपल है आपका, फाइंड द डिग्री ऑफ ईच ऑफ द पॉलिनॉमियल्स गिवन बिलो. अभी देखिए, x^5 - x^4 + 3. अब इसकी डिग्री कितनी है? हाईएस्ट डिग्री कितनी है? 5, राइट. तो 5 इज द हाईएस्ट डिग्री, तो इसकी डिग्री हो गई 5. सेकेंड पार्ट में 2 - y^2 - y^3 + 2y^8. तो डिग्री कितनी है? 8, बिकॉज 8 की जो है 2y^8 की डिग्री 8 हुई. नाउ थर्ड इज 2, अगेन 2. अब इसकी डिग्री कितनी है? इसकी 0 होगी, बिकॉज x^0 इसके साथ अगर लगाएं तो ये नॉन जीरो कॉन्स्टेंट पॉलिनॉमियल है, इसकी डिग्री जो होगी वो 0 होगी. क्लियर स्टूडेंट्स? सो लेट अस मूव फर्दर. सो स्टूडेंट्स, लेट अस कंसिडर मोर एग्जाम्पल्स. अभी आप देखिए अंडरस्टैंड करेंगे कि व्हाट आर क्वाड्रेटिक पॉलिनॉमियल्स. लेट अस कंसीडर 2x^2 + 5. एक ये एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन है, राइट. पॉलिनॉमियल है, वी आर हैविंग 2x^2 + 5. एक आपका दिस इज़ अ पॉलिनॉमियल. सो अब इसमें डिग्री कितनी है? डिग्री इज 2, राइट. तो डिग्री 2, जो भी पॉलिनॉमियल की डिग्री 2 होगी, दैट इज कॉल्ड ए क्वाड्रेटिक पॉलिनॉमियल, राइट स्टूडेंट. और कोई भी पॉलिनॉमियल, ये नहीं कि 2 टर्म्स वाला क्वाड्रेटिक होगा. टर्म्स जो होती हैं वो, दैट इज़ अ डिफरेंट थिंग. टर्म्स इसकी एक भी हो सकती है, अगर इसकी 1 टर्म भी है, बट डिग्री अगर 2 है, देन दैट इज़ ए क्वाड्रेटिक पॉलिनॉमियल. डिग्री 2 होनी चाहिए. डिग्री मीन्स एक्सपोनेंट ऑफ एक्स. क्लियर स्टूडेंट्स? और टर्म्स डजेंट मैटर, टर्म चाहे 1 हो चाहे 2 हो, राइट. 2 टर्म वाला ये नहीं है कि वो क्वाड्रेटिक हो गया. डिग्री देखनी है आपने, लाइक दिस इज डिग्री. तो कंसिडर अनदर एग्जाम्पल, 5x^2 + 3x + 5, राइट. तो इसमें भी दिस इज ऑल्सो ए क्वाड्रेटिक पॉलिनॉमियल ऑफ कितनी टर्म्स हैं? 3 टर्म्स. सो दिस आर द एग्जाम्पल ऑफ क्वाड्रेटिक पॉलिनॉमियल. सो लेट अस अंडरस्टैंड क्यूबिक पॉलिनॉमियल. क्यूबिक पॉलिनॉमियल में डिग्री ऑफ एक्स शुड बी 3. तो जैसे 4x³ है, तो 4x³ टर्म, अब इसमें टर्म कितनी है? 1 टर्म है, बट इट हैज़ डिग्री 3, तो दिस इज ए क्यूबिक पॉलिनॉमियल, राइट स्टूडेंट. अब 2x³ + 1 की डिग्री कितनी है? 3 है. टर्म्स कितनी है? 2 टर्म्स हैं, तो दिस इज ए क्यूबिक पॉलिनॉमियल. सिमिलरली 6x³ - x,
इसके टर्म्स कितनी है, दो टर्म्स हैं राइट, टर्म्स ज़्यादा भी हो सकती है नो प्रॉब्लम, हमने हाईएस्ट डिग्री देखनी है कितनी है। अब इसमें हाईएस्ट डिग्री 3 है तो दैट दिस इज़ ए क्यूबिक पॉलीनोमियल, इस एक्स की 1 है इस एक्स की 3 है तो दिस इज़ ए क्यूबिक पॉलीनोमियल। क्लियर स्टूडेंट, टर्म्स में कंफ्यूज नहीं होना है, यू शुड नो द डिफरेंस बिटवीन द डिग्री एंड द नंबर ऑफ टर्म्स। टर्म्स होती हैं जैसे 2x³ वन टर्म है और ये 1 सेकेंड टर्म है, सिमिलरली 6x³ वन टर्म है, x सेकेंड टर्म है, दीज आर कॉल्ड द टर्म्स। सो अब जीरो, अभी जीरो पॉलीनोमियल कोई भी जैसे आपका कॉन्स्टेंट्स जो है वो जीरो हैं, जीरो के बराबर है तो उसकी डिग्री कितनी होगी, तो डिग्री ऑफ जीरो पॉलीनोमियल या जीरो पॉलीनोमियल की जो डिग्री होगी दैट इज़ नॉट डिफाइंड, नॉट डिफाइंड मतलब दैट इज़ नॉट अननोन, स्टिल अननोन। क्लियर, अगर जीरो क्वेश्चन में आपके एग्जाम्स में आते हैं, सब्जेक्टिव टाइप ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन में पूछा जाता है तो डिग्री ऑफ जीरो पॉलीनोमियल इज़ नॉट डिफाइंड। क्लियर, लेकिन जो हमने पीछे पढ़ा है वो है नॉन जीरो कॉन्स्टेंट पॉलीनोमियल, नॉन जीरो कॉन्स्टेंट पॉलीनोमियल की जो डिग्री होती है वो जीरो होती है, बट जीरो पॉलीनोमियल की जो डिग्री होगी वो नॉट डिफाइंड होगी। सो लेट अस मूव फर्दर। सो स्टूडेंट्स, नेक्स्ट टॉपिक इज जीरोज ऑफ पॉलीनोमियल। तो जीरोज ऑफ पॉलीनोमियल्स क्या होता है कि जो पॉलीनोमियल है, जैसे फॉर एग्जांपल आपका कोई पॉलीनोमियल गिवन है x+2 राइट, तो इसका मतलब एक्स की विच वैल्यू ऑफ एक्स विच मेक इट इक्वल टू जीरो, कि कौन सी वैल्यू हो एक्स की जो इसको जीरो के इक्वल बना दे, तो वो वैल्यू जो है दैट इज़ इक्वल टू जीरो ऑफ दैट पॉलीनोमियल। जीरोज ऑफ पॉलीनोमियल भी बोला जाता है उनको, रूट्स ऑफ पॉलीनोमियल भी कहा जाता है। तो फॉर एग्जांपल अभी पी एक्स इज इक्वल टू एक्स प्लस टू है राइट, तो पी एक्स इज इक्वल टू एक्स प्लस टू में अगर पुट वैल्यू ऑफ पी एक्स इज इक्वल टू माइनस टू, एक्स की माइनस टू वैल्यू पुट कीजिए तो ये आ जाएगा -2 + 2 इज इक्वल टू जीरो, मीन्स जो एक्स की वैल्यू माइनस टू है दैट इज़ द जीरो ऑफ दिस पॉलीनोमियल एक्स प्लस टू राइट। तो वो जीरो है क्योंकि वो जो है वो उस पॉलीनोमियल को इक्वलन टू जीरो बना देता है। सिमिलरली अगर हम पी की एक्स की जगह टू डालें राइट, तो व्हाट वी गेट 2 + 2 इज इक्वल टू 4 राइट, मींस पी एक्स इज इक्वल टू 2 इज नॉट द जीरो ऑफ द पॉलीनोमियल एक्स प्लस टू, वेयर एज -2 इज द जीरो ऑफ द पॉलीनोमियल एक्स प्लस टू, बिकॉज -2 डालने से जीरो वो इक्वल टू जीरो आ जाता है। तो जीरोज ऑफ पॉलीनोमियल होता है कि दैट वैल्यू ऑफ एक्स विच मेक दैट पॉलीनोमियल इक्वल टू जीरो, दैट इज कॉल्ड जीरोज ऑफ द पॉलीनोमियल। क्लियर स्टूडेंट, तो लेट अस अंडरस्टैंड फ्रॉम एग्जांपल से हम समझते हैं। और अभी जैसे योर है आपका नेक्स्ट इज फोर्थ एग्जांपल देखिए, फाइंड अ जीरो ऑफ द पॉलीनोमियल पी एक्स इज इक्वल टू 2x + 1। अभी 2x + 1 दिया है तो फाइंड ए जीरो निकालिए, यानी कि दैट वैल्यू ऑफ एक्स विच मेक दिस 2x + 1 इक्वल टू जीरो राइट। तो क्या करना होता है, आप उस वैल्यू को इक्वल टू जीरो कर लो, 2x + 1 इक्वल टू जीरो करके देख लो, आपकी वो वैल्यू एक्स की पता चल जाएगी कि कौन सी एक्स की वैल्यू है जिससे हमें ये डालने से ये 2x + 1 इक्वल टू जीरो आ जाता है। तो जस्ट मेक 2x + 1 इक्वल टू जीरो, तो आपका जो है एक्स जो है दूसरी साइड राइट हैंड साइड जाके -1 हो जाएगा राइट। लेट अस सी राइट, तो देखिए तो आपके पास 2x + 1 इक्वल जीरो कर लिया, एक्स इज इक्वल टू -1/2 वैल्यू आ जाएगी, मीन्स एक्स अगर -1/2 डाले तो हमारा पॉलीनोमियल जीरो के बराबर आ जाएगा। तो दिस एक्स इज इक्वल टू -1/2 इज द जीरो ऑफ द पॉलीनोमियल गिवन पॉलीनोमियल। क्लियर स्टूडेंट, सो अभी इसी से अंडरस्टैंड कर लेते हैं कि नाउ इफ पी एक्स इज इक्वल टू ax + b ए इज नॉट इक्वल टू जीरो इज ए लीनियर पॉलीनोमियल, कि अगर कोई लीनियर पॉलीनोमियल है तो हाउ कैन वी फाइंड ए जीरो ऑफ द पी एक्स। तो एग्जाम्पल 4 मे हैव गिवन यू सम आइडिया, तो यही होता है कि हम उसको जीरो को इक्वलेंट कर लेते हैं तो हमें उसकी वैल्यू पता चल जाती है कि एक्स की कौन सी वैल्यू है दैट मेकिंग दैट पॉलीनोमियल इक्वल टू जीरो। सो एग्जाम्पल 5 आप देखिए, वेरीफाई वेदर 2 or 0 आर द जीरोज ऑफ द पॉलीनोमियल x²-2x। अभी x²-2x में हमने ये चेक करना है कि वेदर ये इसके जीरोज हैं कि नहीं है। तो आपने पहले x इज इक्वल टू 2 की वैल्यू पुट कीजिए पॉलीनोमियल में, देखिए एक्स पी 2 डाला आपने तो वो हो गया आपका 2² - 4, दैट इज़ 4 - 4 इज इक्वल टू 0, जीरो के बराबर आ गया। दैट मीन्स ये जो 2 है दैट इज़ द जीरो ऑफ द पॉलीनोमियल x²-2x। और अब 0 भी डालिए, x इज इक्वल टू 0 अगेन आपने 0 डाल के देख लेनी है x की वैल्यू, तो 0-0 इज इक्वल टू 0।
यस, तो दोनों से वैल्यू जो है पॉलिनोमियल की जीरो आ रही है, दैट मीन्स बोथ टू एंड जीरो आर द जीरोज ऑफ द पॉलिनोमियल एक्स स्क्वायर माइनस टू एक्स. क्लियर स्टूडेंट? सो अब क्या इंपॉर्टेंट डिस्कशन करने वाले पॉइंट्स हैं कि जीरो ऑफ ए पॉलिनोमियल नीड नॉट बी जीरो. ये नहीं है कि जीरो किसी पॉलिनोमियल को जीरो बनाने के लिए उसका जो जीरो होगा वो जीरो ही डालना पड़ेगा, एक्स को जीरो ही डालना पड़ेगा. नो, राइट? देखिए हमने चेक किया कि एक्स को टू भी डालना पड़ रहा है, एक्स कहीं एक्स इज माइनस वन बाई टू डालना पड़ रहा है, तो दैट वैल्यू ऑफ एक्स मे इज नॉट प्रोबेबली अ जीरो ओनली, राइट? जीरो मे बी अ जीरो ऑफ पॉली, मे हो सकता है इन सम केसेस, बट इट इज़ नॉट कि वही होगा एग्जैक्टली जीरो इज द जीरो ऑफ द पॉलिनोमियल. दिस इज रॉन्ग. सो एवरी लीनियर पॉलिनोमियल हैज़ वन एंड ओनली वन जीरो. लीनियर पॉलिनोमियल, देखिए ये जो इनकी डिग्रीज होती है ना पॉलिनोमियल्स की, जैसे लीनियर पॉलिनोमियल की डिग्री जो होती है वो वन होगी. लीनियर मींस एक्स की जो डिग्री होगी वन होगी, तो एक्स की डिग्री वन है तो उसका जीरो भी वन होगा, उसका रूट भी वन होगा. जीरो जीरोज और रूट आर वन ऑफ द सेम थिंग. तो जितनी डिग्रीज होती है उतने उनके रूट्स होते हैं. क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल की टू डिग्रीज होती हैं, टू डिग्री है तो उसके रूट्स दो होते हैं, जीरोज टू होंगे. सिमिलरली क्यूबिक पॉलिनोमियल की थ्री डिग्रीज होती हैं तो उसकी रूट्स भी थ्री होंगी और उसकी और उसके जीरोज भी थ्री होंगे. एंड दिस इज सिमिलरली फॉर द फोर डिग्री पॉलिनोमियल एज वेल. क्लियर स्टूडेंट? पॉलिनोमियल कैन हैव मोर देन वन जीरो, वन जीरो हो सकता है. सो यू गोना सॉल्व दिस होल एक्सरसाइज. फाइंड द वैल्यू, फर्स्ट एग्जाम्पल डिस्कस कर लेते हैं. फर्स्ट क्वेश्चन, फाइंड द वैल्यू ऑफ द पॉलिनोमियल 5x माइनस 4x स्क्वायर प्लस 3 एट x इज इक्वल टू जीरो, x इज इक्वल टू माइनस 1, x इज इक्वल टू. बस आपने वैल्यू डालनी है x इज इक्वल की. देखिए फर्स्ट में x इज इक्वल टू जीरो डाला तो 5 0 0 5 0 जो जीरो हो जाएगा, सारे 4 0 हो जाएगा, बस 3 बच जाएगा हमारे पास. तो फर्स्ट आंसर हो जाएगा 3. सिमिलरली x इज इक्वल टू माइनस 1 पुट करके देखेंगे, x इज इक्वल टू 2 पुट करके देखेंगे, यू विल गेट द वैल्यूज, राइट? सेकेंड में भी ऐसी हैं, वैल्यूज पुट करनी है. यू सॉल्व दिस एक्सरसाइज. सो लेट अस मूव फर्दर, थोड़ा सा आगे डिस्कस कर लेते हैं. नेक्स्ट इज रिमाइंडर थ्योरम. रिमाइंडर थ्योरम डिस्कस कर लेते हैं. रिमाइंडर थ्योरम में आपका यही है कि पॉलिनोमियल्स में भी आपका वही रिलेशन रहता है जो आपने आप यू आर यूजिंग फॉर द अरिथमेटिक प्रॉब्लम्स, राइट? जो आप नंबर्स के लिए जो रिलेशन यूज करते हैं, डिविडेंड इज इक्वल टू डिवाइजर इंटू कोशेंट प्लस रिमाइंडर, एंड दिस इज द सेम रिलेशन वी आर फॉलोइंग इन द पॉलिनोमियल्स एज वेल. तो पॉलिनोमियल्स में भी यही होता है. तो रिमाइंडर थ्योरम जो है वो हमारी यही पॉइंट जो बताती है कि लेट अस डिस्कस कि जब पॉलिनोमियल्स में हम वी आर डिवाइडिंग एनी टू पॉलिनोमियल्स, लेट अस पी एक्स एंड जी एक्स आर टू पॉलिनोमियल्स, डिग्री ऑफ पी एक्स इज ग्रेटर देन जी एक्स, देन इफ वी डिवाइड पी एक्स बाई जी एक्स वी आर लेफ्ट विद क्यू एक्स, क्यू एक्स इज कोशेंट, and we are left with remainder may or may not be zero, and the degree of quotient is always greater than the remainder, right? Means qx is always greater than rx. So the relation here also exists, px is equal to gx into qx plus rx, right? wahi aapka jo hamara jo number system mein use karte hain relation wahi use hoga. लेट मी एक्सप्लेन यू फर्दर. यही आपका देखिए सेम रिलेशन, डिविडेंड इज इक्वल टू डिवाइजर इनटू कोशेंट प्लस रिमाइंडर. यही थ्योरी, यही जो रिलेशन है, दिस इज रिमाइंडर थ्योरम एक्सप्रेस. रिमाइंडर थ्योरम यही है कि इफ वी डिवाइड पी एक्स, अगर हम डिविडेंड को पी एक्स ले लें और डिवाइजर को क्यू एक्स ले लें, जी एक्स ले लें, तो वी आर लेफ्ट हमारा कोशेंट और रिमाइंडर का जो रिलेशन आएगा दैट इज इक्वल टू पी एक्स इज इक्वल टू जी एक्स इंटू क्यू एक्स प्लस आर एक्स. This is what the remainder theorem states. Clear student? ये बहुत आसान है, कोई problem नहीं है. बस आपको थोड़ा सा इसका मैं आपको और understand करा देती हूँ further. इसकी yes, let us come its definition. Definition यही है कि let पी एक्स बी एनी पॉलिनोमियल. अगर पी एक्स कहते हैं एनी पॉलिनोमियल है ऑफ डिग्री ग्रेटर देन और इक्वल टू वन, मतलब वन डिग्री होनी चाहिए या उससे ज़्यादा होनी चाहिए, देन लेट ए बी एनी रियल नंबर. कोई ए जो है वो रियल नंबर है, तो इफ़ पी एक्स इज डिवाइडेड बाई द लीनियर पॉलिनोमियल एक्स माइनस ए, अगर पी एक्स इज डिवाइडेड बाई द लीनियर पॉलिनोमियल एक्स माइनस ए, देन द रिमाइंडर इज पी ए, राइट? तो रिलेशन वही आपका पी एक्स इज इक्वल टू एक्स माइनस ए, क्वेश्चन इज क्यू एक्स प्लस आर एक्स. If तो let पी एक्स बी एनी पॉलिनोमियल विद डिग्री ग्रेटर देन और इक्वल टू वन. सपोज दैट पी एक्स इज डिवाइडेड बाई एक्स माइनस ए, देन द कोशेंट इज क्यू एक्स एंड द रिमाइंडर इज आर एक्स. तो आपने वही रिलेशन आपका डिविडेंड इज इक्वल टू डिवाइजर इंटू कोशेंट प्लस
रिमाइंडर में आपने कर लेना है। अब डिविडेंड यहाँ पे क्या है, पी एक्स है, क्लियर। और कोशेंट आपका क्यू एक्स है, आपने किससे डिवाइड किया है, रियल नंबर आपने एक्स माइनस ए से डिवाइड किया है, राइट। पॉलिनोमियल एक्स माइनस ए से जी एक्स इज एक्स माइनस ए हेयर, उसे डिवाइड किया है, तो रिमाइंडर आपका आर एक्स आ जाएगा। सो द डिग्री ऑफ एक्स माइनस ए इज़ वन एंड द डिग्री ऑफ आर एक्स इज़ लेस देन द डिग्री ऑफ एक्स। मीन्स आपको ये भी रिलेशन याद रखना है कि जो डिग्री आर एक्स की रिमाइंडर की होगी दैट शुड बी लेस देन द कोशेंट, राइट। तो कोशेंट की डिग्री डिग्री ऑफ एक्स माइनस ए की वन है, तो डिग्री ऑफ आर एक्स की जो होगी डिग्री वो उससे लेस देन होगी एक्स माइनस ए। तो डिग्री ऑफ आर एक्स इज इक्वल टू वन है तो उसकी ज़ीरो होगी। अब आर एक्स इज इक्वल टू, अगर डिग्री ऑफ रिमाइंडर की ज़ीरो है, अगर रिमाइंडर जो है वो आपका ज़ीरो के बराबर आ रहा है, राइट, दिस मीन्स आर एक्स जो है वो रिमाइंडर जो है वो आपका कॉन्स्टेंट है, राइट। तो इसी से आपकी वैल्यू आपकी आ जाएगी। आपने रिलेशन यूज़ करना है, लेट अस अंडरस्टैंड ओवर बोर्ड। जैसे आपका रिमाइंडर थ्योरम में आपने ले लेना है कि पी एक्स जो है दैट इज़ इक्वल टू एक्स माइनस ए, रिलेशन आपका क्यू एक्स प्लस आर एक्स है, क्यू एक्स प्लस आर एक्स, राइट। तो नाउ अगर क्यू आर एक्स की जो डिग्री है दैट इज़ लेस देन क्यू एक्स, तो आर एक्स जो अपने रिमाइंडर जो है कॉन्स्टेंट है, दैट मीन्स इज इक्वल टू आर, राइट। तो ये हो गया एक्स माइनस ए क्यू एक्स, क्यू एक्स, राइट। पी एक्स इज इक्वल टू, अब पुट एक्स, एक्स इज इक्वल टू ए, एक्स इज़ अ रियल नंबर, तो पी ए इज इक्वल टू ए माइनस ए आपका ज़ीरो हो जाएगा, ए माइनस ए इंटू क्यू एक्स प्लस आर, ए माइनस ए ज़ीरो इंटू क्यू ज़ीरो, ज़ीरो इंटू क्यू एक्स ज़ीरो हो जाएगा प्लस आर, मीन्स जो रिमाइंडर आपका जो पी ए है वो रिमाइंडर के बराबर आ जाएगा। दिस इज़ हाउ इज़ द योर थ्योरम स्टेट्स, यही आपकी थ्योरम स्टेट कर रही है, राइट। थ्योरम आपकी यही बताती है कि अगर इफ़ पी एक्स बी एनी पॉलिनोमियल ऑफ डिग्री ग्रेटर देन और इक्वल टू वन एंड लेट ए बी एनी रियल नंबर, देन पी एक्स इज़ डिवाइडेड बाई द लीनियर पॉलिनोमियल एक्स माइनस ए, देन द रिमाइंडर इज़ पी ए। तो रिमाइंडर जो आता है वो पी ए के बराबर आता है, तो रिमाइंडर आपका जो है यहाँ पे पी ए के बराबर आ गया। क्लियर स्टूडेंट, आपने सिंपल याद रखना है कि पी एक्स को आपने एक्स माइनस ए जो है जी एक्स से डिवाइड करेंगे और क्वेश्चन क्यू एक्स होगा और आर एक्स होगा। अब आर एक्स जो है वो आपका कॉन्स्टेंट है, राइट, मे बी अगर इसकी डिग्री क्यू एक्स से कम है, क्योंकि यहाँ पे एक्स माइनस ए की जो डिग्री है वो वन है, तो आर एक्स की डिग्री ज़ीरो होगी, ज़ीरो होगी मीन्स ये कॉन्स्टेंट होगा, कॉन्स्टेंट मीन्स ये आर होगा, राइट। तो उसके बाद आपने एक्स इज इक्वल टू ए वैल्यू पुट करके देखना है, तो यू आर लेफ्ट विद पी ए इज इक्वल टू आर, दिस इज हाउ योर रिमाइंडर थ्योरम। क्लियर स्टूडेंट, बस आपने माइंड में यही रखना है कि रिलेशन इनमें यही है, जो हमारा रिलेशन होता है जो हमारा डिविडेंड इज इक्वल टू डिवाइजर इनटू कोशेंट प्लस रिमाइंडर, वही वाला रिलेशन होता है इसमें, रिमाइंडर थ्योरम। अभी आपका प्रूफ कैसे करना है कि फाइंड द रिमाइंडर व्हेन एक्स रेज टू पावर फोर एक्स क्यूब माइनस टू एक्स स्क्वायर प्लस एक्स प्लस वन इज डिवाइडेड बाई एक्स माइनस वन। नाउ देखिए, अभी यहाँ पे इसको रिमाइंडर थ्योरम से कैसे प्रूव करना है, देखिए एक्स फोर ये है हमारा पी एक्स है, एक्स रेज टू पावर फोर प्लस एक्स क्यूब माइनस टू एक्स स्क्वायर प्लस एक्स प्लस वन इज पी एक्स यहाँ पे, और डिवाइड किससे करें, एक्स माइनस वन से। यहाँ पे जी एक्स है वो हमारा एक्स माइनस वन है, राइट। तो एंड द ज़ीरो ऑफ एक्स माइनस वन, अब एक्स माइनस वन को आपने ज़ीरो कितना हुआ इक्वल टू ज़ीरो करके देख लेना है, एक्स माइनस वन इज इक्वल टू ज़ीरो, तो एक्स आपका आ गया वन। अब आपने एक्स की वन वैल्यू पुट करके देखनी है, तो यू आर लेफ्ट विद, अगर वन पुट करोगे तो टू आ जाएगा। रिमाइंडर थ्योरम यही कहती है कि जो लेफ्ट होता है वो रिमाइंडर होता है, तो ये टू जो है वो आपका रिमाइंडर होगा। सो बाय द रिमाइंडर थ्योरम टू इज़ द रिमाइंडर व्हेन एक्स क्यूब एक्स एक्स फोर माइनस टू एक्स स्क्वायर प्लस एक्स प्लस वन इज़ डिवाइडेड बाई एक्स माइनस वन। रिमाइंडर थ्योरम में ये है कि हमने डायरेक्ट वैल्यू पुट करके देख लेनी है, हमें डिवाइड करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, जैसे हम बाई लॉन्ग डिवीजन मेथड से डिवाइड करते हैं वैसे नहीं करनी है। रिमाइंडर थ्योरम से डायरेक्ट हमने जो आपका x माइनस वन को इक्वल टू ज़ीरो करके जो x की वैल्यू आएगी, जैसे यहाँ पे x माइनस वन इक्वल ज़ीरो करके x इज इक्वल टू वन आ गया, तो वन हमने वैल्यू पुट कर लेनी है, वन वैल्यू पुट की तो हमारे पास टू आया, p1 वन इज इक्वल टू आया, मीन्स दैट टू इज कॉल्ड द रिमाइंडर बाय द रिमाइंडर थ्योरम, दिस इज द रिमाइंडर विदाउट एक्चुअली डिवाइडिंग इट, राइट। सेकेंड एग्जाम्पल 10 देख लीजिए, चेक वेदर द पॉलिनोमियल क्यू टी फोर टी क्यू प्लस फोर टी स्क्वायर माइनस टी माइनस वन इज ए मल्टीपल ऑफ 2t
टी प्लस वन मल्टीपल मीन्स इसका फैक्टर है कि नहीं है, इससे डिवाइड होता है कि नहीं होता है, बस ये आपने चेक कर लेना है। लेट्स सी, आपने पहले 2t प्लस वन जो है उसको इक्वल टू जीरो करके t की वैल्यू निकाल लीजिए कितनी आती है। तो t की वैल्यू जो है देखिए यहाँ पे आ जाइए, देखिए 2t प्लस वन इक्वल टू जीरो किया तो यू गेट t इज इक्वल टू माइनस वन बाई टू। अब ये t इज इक्वल टू माइनस वन बाई टू आपने उसमें वैल्यूज पुट कर लेनी है क्यू टी में, तो फोर माइनस वन बाई टू क्यूब, सॉल्विंग दिस यू गेट जीरो, जीरो के बराबर आ रहा है राइट। तो रिमाइंडर मीन्स यहाँ पे जो रिमाइंडर है वो इसका जीरो होगा। सो टू टी प्लस वन इज रिमाइंडर जीरो आ रहा है, दैट मीन्स इट इज़ अ फैक्टर, वो फैक्टर मतलब एग्जैक्टली डिवाइड कर रहा है। रिमाइंडर हमारा कब जीरो आता है, जब कोई चीज़ बिल्कुल डिवाइड हो जाती है, बिल्कुल डिवाइड हो जाती है मीन्स वो उसका फैक्टर है जो जो डिवाइड कर रहा है राइट। डिविडेंड एंड डिवाइजर बोथ आर फैक्टर, ठीक है, जो डिवाइजर होगा वो उसका फैक्टर होगा डिविडेंड का राइट। तो फैक्टर है मीन्स फैक्टर ऑब्वियसली, तो फैक्टर है मीन्स वो जो डिविडेंड है दैट इज़ द मल्टीपल ऑफ दैट फैक्टर, क्लियर। तो मीन्स टू टी वन मतलब आपने ये जहाँ पे रिमाइंडर जीरो आ गया आपने ये सोच लेना है कि यस इट इज़ ए फैक्टर ऑफ दिस दिस पर्टिकुलर पॉलिनोमियल राइट। तो टू टी प्लस वन इज ए फैक्टर ऑफ द गिवन पॉलिनोमियल क्यू टी, सच दैट क्यू टी इज ए मल्टीपल ऑफ टू टी प्लस वन, क्लियर स्टूडेंट्स। अभी इन दिस वीडियो विल डिस्कस टिल हेयर ओनली, इन माई नेक्स्ट वीडियो आई डिस्कस फैक्टराइजेशन ऑफ पॉलिनोमियल ऑल्सो। अभी थोड़ा सा हम एक यहाँ आपको डिवाइड कर हमें करेंगे कि हम पॉलिनोमियल्स को कैसे बाय लॉन्ग डिवीजन मेथड हम डिवाइड करते हैं, लेट अस डिस्कस, हम ये थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं। सो माय डियर स्टूडेंट्स, हाउ टू डिवाइड दिस पॉलिनोमियल, तो बाय लॉन्ग डिवीजन मेथड कैसे डिवाइड करेंगे राइट। रिमाइंडर थ्योरम तो हमने डिस्कस कर ही लिया है, रिमाइंडर थ्योरम में हम डायरेक्टली रिमाइंडर निकाल लेते हैं बाय जस्ट पुटिंग द वैल्यू ऑफ द जीरो राइट। कि रिमाइंडर थ्योरम में क्या करते हैं कि ये जो आपका डिवाइजर होता है उसको इक्वल टू जीरो करके एक्स की वैल्यू निकाल लेते हैं, जैसे एक्स माइनस वन इज इक्वल टू जीरो कर लिया तो एक्स इज इक्वल टू वन, मीन्स ये एक्स इज इक्वल टू वन फिर हमने इनमें इसमें डाल लेते हैं राइट, जो डिविडेंड होता है उसमें डाल के हम डायरेक्ट रिमाइंडर निकाल लेते हैं कि क्या रिमाइंडर होगा, क्लियर। बट अगर हमें बाय लॉन्ग टर्म मेथड हमने डिवाइड करना है जैसे आपकी ये क्वेश्चन है तो कैसे करेंगे, तो इसमें क्या क्या देखिए हमारे पास दिस इज थ्री एक्स फोर, पहले हमने डिग्री देख लेनी यहाँ पे कितनी है, फोर की डिग्री है, तो हमने x माइनस वन को 4 डिग्री में लाना है, तो x माइनस वन को और ये 3x4 बनना चाहिए, तो अगर हम इसको 3x क्यूब से मल्टीप्लाई करें, जैसे x माइनस वन को 3x क्यूब से मल्टीप्लाई करो, मल्टीप्लाई बाय 3x क्यूब, तो हमारे पास क्या बनता है ये, तो ये बन जाएगा 3x4 राइट, इसको इससे किया माइनस 3x क्यूब है ना, ये बन गया। तो फर्स्ट वैल्यू जो आपकी होगी वो हो जाएगी आपकी 3x क्यूब, मीन्स हमें ये चीज़ लानी होती है कि जो इसी का कॉफिशेंट और यही हमारा वेरिएबल हम और इसी डिग्री में आ जाए ताकि ये कैंसिल हो जाए। तो फर्स्ट टर्म हमारी आ गई, अगर 3x इसको हमने 3x क्यूब से मल्टीप्लाई किया तो हमारे पास 3x4 हमने यही चीज़ लानी है, ये लाए तो हमारे पास साथ में आया 3x क्यूब है ना, लिखना सारा ही है क्योंकि अभी इसको पूरे को किया तो ये दो टर्म्स आई, तो दो टर्म से हमने लिख ली। अब इनको माइनस कर दो, अब आपको पता है माइनस ये यहाँ पे प्लस साइन है तो ये माइनस हो गया, यहाँ पे माइनस था ये प्लस हो गया, तो क्या बचा हमारे पास, ये कैंसिल हो गए राइट, और हमारे पास क्या बचा है यहाँ पे 4x क्यूब में से 3 मतलब आपके पास एक माइनस एक्स क्यूब बच गया है ना, जैसे माइनस 4 प्लस 3 यानी माइनस 1 और एक्स क्यूब माइनस एक्स क्यूब, और ये टर्म नीचे आ जाएगी माइनस 3x राइट। तो ये टर्म ये दोनों टर्म्स नीचे आ गई, क्लियर। अब देखिए अब नेक्स्ट हमारे पास x माइनस वन है, अभी हमें x क्यूब बनाना है, माइनस x क्यूब चाहिए, यानी अगर हम इसको माइनस x स्क्वायर से मल्टीप्लाई करें, इसको x माइनस वन को माइनस x स्क्वायर से मल्टीप्लाई करो तो आपके पास अब आ जाएगा माइनस x क्यूब, माइनस वन है प्लस x स्क्वायर बच गया, बन गया है ना। तो आपने अब इसी से किया तो अभी आपके पास दो टर्म्स आई हैं, तो ये आपने लिख देनी है माइनस x क्यूब प्लस x स्क्वायर, मीन्स x माइनस वन को अगर आपने माइनस x स्क्वायर से मल्टीप्लाई किया माइनस एक्स स्क्वायर से तो आपके पास आया माइनस एक्स क्यूब प्लस एक्स स्क्वायर, ठीक है, क्योंकि हमें ये चीज़ हमें लानी होती है ताकि ये कैंसिल हो जाए, हमें राइट हमें बैलेंस करना होता है। तो अभी प्लस कर लो, ये माइनस का प्लस हो गया, माइनस माइनस का प्लस, जब हम माइनस करते हैं तो जो नीचे के साइन होते हैं होता माइनस ही है राइट, करना माइनस ही है, जैसे ये माइनस हो रहा है एग्जैक्टली, बट ये जो इनके जो वेरिएबल्स के आगे जो इनके साइंस होते हैं वो ऑपोजिट हो जाते हैं, जैसे नेगेटिव का पॉजिटिव हो गया, पॉजिटिव का नेगेटिव हो गया, तभी ये कैंसिल हो पाएगा, नेगेटिव और ये नेगेटिव है ये पॉजिटिव, ये कैंसिल हो गया राइट। अब ये माइनस माइनस प्लस हो जाएंगे, तो अब देखिए अब यहाँ पे थोड़ी सी अंडरस्टैंड ध्यान से पढ़ने वाली सुनने वाली बात होती है कि यहाँ पे हमने
देखना है कि यहाँ पे 3x है, यहाँ पे x स्क्वायर है, राइट। तो माइनस एक्स स्क्वायर हमारे पास है यहाँ पे, तो माइनस 3x माइनस 1, क्योंकि सेम डिग्रीज वाले ही कैंसल आउट होते हैं या माइनस होते हैं, ठीक है। अगर इसको आप ऐसे भी लिख सकते हो, या इसको आप अलग से यहाँ पे माइनस एक्स स्क्वायर लिख सकते थे, ठीक है। प्लस एक्स स्क्वायर था ना, तो ये माइनस एक्स स्क्वायर यहाँ पे लिख सकते थे। अगर कोई डिग्री वाला नहीं है तो आप उसको अलग से यहाँ पे लिख सकते हो बाहर, क्योंकि उसने फिर यहीं पे नीचे ऐसे ही एज इट इज़ आ जाना है। तो वो एज इट इज़ आ गया माइनस एक्स स्क्वायर माइनस 3x प्लस माइनस 1, राइट। तो अब हमारे पास अगेन, अब हमें क्या चाहिए कि हमारे पास माइनस एक्स स्क्वायर आ जाए। एक्स माइनस 1 को किससे मल्टीप्लाई, एक्स माइनस 1 को किससे मल्टीप्लाई करेंगे, माइनस एक्स स्क्वायर आ जाए। तो माइनस एक्स से कर लेते हैं मल्टीप्लाई, है ना। माइनस एक्स से करेंगे, देखिए माइनस एक्स से, तो ये हो जाएगा माइनस एक्स स्क्वायर, माइनस एक्स स्क्वायर और माइनस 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 प्लस एक्स हो जाएगा, प्लस एक्स, राइट। तो किससे मल्टीप्लाई किया हमने, माइनस एक्स से मल्टीप्लाई किया, माइनस एक्स, तो थर्ड टर्म माइनस एक्स हो गई, ठीक है। उस माइनस एक्स से मल्टीप्लाई किया एक्स माइनस वन को, तो अब ये देखिए, अब फिर सॉल्व इसको, फिर से इसके साइंस बदल जाएंगे, प्लस ये हो जाएगा माइनस, राइट। तो ये कैंसिल हो गए, माइनस 3x माइनस एक्स माइनस 4x हो गया, और ये एज इट इज़ माइनस 1 एज इट इज़ आ जाएगा, नीचे आ गया, ठीक है। अब हमारे पास x माइनस 1 है, x माइनस 1 माइनस 4x चाहिए, तो माइनस 4 से मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक है। माइनस 4 से, जैसे देखिए x माइनस 1 को माइनस 4 से मल्टीप्लाई किया, तो ये हो जाएगा माइनस 4x माइनस माइनस प्लस 4, ये आ गया हमारे पास। अब यही भी हमने इसी को लिख लेना है, या माइनस 4x प्लस 4 आया, ठीक है, एज इट इज़, समझ आ रहा है ना बेटा। तो हमने मतलब फर्स्ट जो हमारी टर्म होती है उसको हमने डिस्ट्रॉय करना हो, तो उसको कैंसिल आउट करना है, उसके लिए हमें करने के लिए तो सारी टर्म को मल्टीप्लाई कर लेना, जो सेकंड टर्म है एज इट इज़ हम उसको उतार लेंगे। तो ये कैंसिल, ये प्लस हो जाएगा, ये माइनस हो जाएगा, ये कैंसिल हो गया, तो माइनस 4 माइनस 5, वी आर लेफ्ट विथ माइनस 5, मीन्स हमारा रिमाइंडर आर एक्स कितना आया है, माइनस 5, क्लियर। तो ये हमने रिमाइंडर निकाला है बाय लॉन्ग डिवीजन मैथड, दिस इज़ कॉल्ड अ लॉन्ग डिवीजन मैथड। तो ऐसे ही करने हैं ये सारे, क्लियर स्टूडेंट। हमने फर्स्ट जो हमारा टर्म होती है उसको हमने कैंसिल आउट करना होता है, तो हमने जो हमारा ये डिवाइज़र होता है उसको, कि हमने किससे मल्टीप्लाई करें कि हमारे पास ये फर्स्ट टर्म के बराबर आ जाए। तो जैसे 3x क्यूब से मल्टीप्लाई किया, तो 3x क्यूब 3x 4 और माइनस 3x स्क्वायर आ गया, क्योंकि माइनस 1 भी है इसके साथ, तो साथ वाली टर्म्स अपने आप ऑटोमेटिकली होती रहती है। और एक ये पॉइंट नोट करना है, दूसरा ये है कि जैसे यहाँ पे जो आया था आपका एक एक्स स्क्वायर वाला आया था, यहाँ पे आया था, हाँ माइनस एक्स स्क्वायर प्लस एक्स स्क्वायर था ना, प्लस एक्स स्क्वायर माइनस, हाँ। तो ये जो माइनस एक्स स्क्वायर, क्योंकि डिग्री सेम डिग्री, एक्स स्क्वायर ने एक्स स्क्वायर से ही माइनस होना है, लेकिन यहाँ पे ऊपर वाली टर्म एक्स स्क्वायर नहीं है, तो एज इट इज़ वो नीचे आ जाएगा, ठीक है। तो अब यहाँ पे आ गया था माइनस एक्स स्क्वायर माइनस माइनस 3x माइनस 1, वो नीचे आ जाएंगे। तो नेक्स्ट टर्म में एक्स एक्स से माइनस होगा, एक्स स्क्वायर से माइनस होगा, एक्स क्यूब से होगा, एक्स फोर से होगा, जो अगर नहीं है तो वो एज इट इज़ नीचे आ जाएंगे, क्लियर स्टूडेंट। सो ये तो आ गया, हमने लॉन्ग डिवीजन मेथड करके माइनस 5 कर लिया। अगर आप डायरेक्ट करते, देखिए डायरेक्ट रिमाइंडर थ्योरम से करो, x माइनस वन इज इक्वल टू ज़ीरो, एक्स इज इक्वल टू वन। अगर आप x इज इक्वल टू वन पुट करोगे इसमें 3x 4 माइनस 4, तभी आपका माइनस 5 आ जाएगा। ये देखिए, वन पुट किया, 3 रेज़ टू पावर 4 माइनस 4 रेज़ टू पावर क्यूब माइनस 3 1 माइनस 1 यू गेट माइनस 1 विच इज़ द रिमाइंडर। रिमाइंडर थ्योरम में यही है कि हम डायरेक्ट कर लेते हैं, राइट। दैट मीन्स एक्स इज इक्वल टू वन इज द ज़ीरो, एक्स इज इक्वल टू वन इज द ज़ीरो, सो ज़ीरो ऑफ एक्स माइनस वन इज वन, राइट। तो रिमाइंडर इज माइनस 5, क्लियर स्टूडेंट्स। सो आई होप स्टूडेंट्स यू आर अंडरस्टैंडिंग द कंसेप्ट, एंड कंसेप्ट इज बीइंग क्लियर टू यू। घबरा, इसमें कोई कन्फ्यूज नहीं होना है। लेट अस रिवाइंड वॉट वी हैव डिस्कस्ड। मैंने आपको सबसे पहले यही समझाया है कि जो पॉलीनोमियल्स होते हैं वो एल्जेब्रिक एक्सप्रेशंस होते हैं। एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन मीन्स दे आर यूजिंग वेरिएबल्स एक्स वाई, राइट, ए बी सी, राइट। तो एल्जेब्रिक एक्सप्रेशंस होते हैं और उनमें टर्म्स होती हैं। टर्म्स जैसे आपकी इट मे बी वन टर्म, इट मे बी टू टर्म, इट मे बी थ्री टर्म, फोर टर्म, राइट। तो इस तरह से उनमें टर्म्स होती हैं। तो जो वन टर्म वाला होता है वो भी पॉलीनोमियल ही होता है, दैट इज़ ए पॉलीनोमियल विद वन टर्म। जैसे सिंपल 2x, 3x, राइट, माइनस एक्स, माइनस 1/2, ये सारे पॉलीनोमियल विद वन टर्म। और अगर सिर्फ एक वेरिएबल है x है, तो इट इज़ ए विद वन वेरिएबल, राइट। तो
कईयों में टू वेरिएबल हो जाते हैं, जैसे एक्स और वाई यूज़ हो जाता है, एक्स वाई जी, तो थ्री वेरिएबल हो गए, राइट right? तो ये आपने ध्यान में रखना है। नाउ नेक्स्ट वी हैव डिस्कस की डिग्री, डिग्री क्या होती है। हाँ, उससे पहले हम डिस्कस कर लेते हैं कांस्टेंट, जैसे 2x, 3x, माइनस एक्स और माइनस वन बाई एक्स। इनमें x जो है वो वेरिएबल है, राइट right? बट 2, 3, माइनस वन और माइनस वन बाई टू क्या है, वो कांस्टेंट्स हैं, कॉफिशेंट्स भी बोलते हैं इनको, कांस्टेंट भी बोलते हैं, क्योंकि इनकी वैल्यू चेंज नहीं है, क्योंकि इनकी वैल्यू हमें पता है दैट इट इज़ 2, इट इज़ 3, राइट। x की वैल्यू नहीं पता है, दैट इज, जिसकी पता नहीं होती है दैट इज़ कॉल्ड वेरिएबल, और जिसकी वैल्यू चेंज होती है दैट इज़ कॉल्ड वेरिएबल, राइट। इनको ए बी सी के भी बराबर कह सकते हैं, ए बी सी आर कॉल्ड द कांस्टेंट्स। सो उसके बाद हमने क्या डिस्कस किया है, हमने डिस्कस किया है डिग्री। डिग्री जैसे x प्लस वाई की अगर देखा जाए, कोई भी पॉलीनोमियल जिसकी डिग्री हाईएस्ट डिग्री होती है दैट इज़ देख लेने की, मतलब एक्सपोनेंट ऑफ x जो होता है दैट इज़ कॉल्ड द डिग्री, कि हाईएस्ट एक्सपोनेंट ऑफ x क्या है, वो उसकी डिग्री होगी। और एक पॉइंट मैंने आपको यहाँ पे बताया है कि पॉलीनोमियल जिसकी एक्सपोनेंट ऑफ x शुड बी इन होल नंबर, होल नंबर है देन इट इज़ ए पॉलीनोमियल, अगर इसका x का एक्सपोनेंट होल नंबर नहीं है देन इट इज़ नॉट ए पॉलीनोमियल। एक ये अंडरस्टैंड करने वाली बात है। और एक है ज़ीरो पॉलीनोमियल, अगर द कांस्टेंट पॉलीनोमियल ज़ीरो है, अगर मतलब ज़ीरो अगर कोई वैल्यू है ज़ीरो है तो उसको ज़ीरो पॉलीनोमियल कहा जाता है, राइट। उसकी डिग्री जो होती है नॉट डिफाइंड होती है। लेकिन जैसे टू है, टू थ्री कोई भी वैल्यू कांस्टेंट वैल्यू है, जैसे टू सिंपली उन्होंने फॉर एग्जांपल सेवन दिया है, तो सेवन इट कैन बी ए नॉन ज़ीरो कांस्टेंट, नॉन ज़ीरो है ना, नॉन ज़ीरो कांस्टेंट पॉलीनोमियल है, बट उसकी डिग्री कितनी होगी, उसकी डिग्री होगी ज़ीरो, बिकॉज उसके साथ देखा जाए तो एक्स रेज़ टू पावर ज़ीरो लगा होता है, राइट। एक्स रेज़ टू पावर ज़ीरो एक्चुअली वन होता है, इक्वल टू वन होता है, तो सेवन इंटू वन सेवन हो गया, उसको सेवन भी लिख सकते हैं, उसको सेवन इंटू एक्स रेज टू पावर ज़ीरो भी लिख सकते हैं। तो अगर पूछा जाए कि व्हाट इज़ द डिग्री ऑफ सेवन पॉलीनोमियल, नॉन ज़ीरो कांस्टेंट पॉलीनोमियल, तो डिग्री ऑफ नॉन ज़ीरो कांस्टेंट पॉलीनोमियल की जो होती है वो ज़ीरो होती है, राइट। कन्फ्यूज़ नहीं होना है, अगर ज़ीरो है, अगर कोई भी कांस्टेंट पॉलीनोमियल जैसे ज़ीरो है तो उसकी डिग्री होगी वो नॉट डिफाइंड होगी, लेकिन नॉन ज़ीरो है तो उसकी डिग्री जो होगी वो ज़ीरो होगी, राइट। और लेट अस, और हमने क्या अंडरस्टैंड किया है, ये कोफिशिएंट्स हो गए। और मैंने आपको बताया है कि पॉलीनोमियल विद वन डिग्री इज़ कॉल्ड लीनियर पॉलीनोमियल, उसको लीनियर पॉलीनोमियल कहा जाता है क्योंकि उसकी वन डिग्री है। पॉलीनोमियल विद टू डिग्री जिसका किसी एक्स का जो एक्सपोनेंट है वो टू है दैट इज़ क्वाड्रेटिक पॉलीनोमियल, अगर एक्स का एक्सपोनेंट थ्री है दैट इज़ क्यूबिक, एंड सो ऑन, फोर को क्वाड क्वाड्रेटिक भी बोल देते हैं, राइट। सो उसके बाद है आपकी टर्म्स, नंबर ऑफ़ टर्म्स से कन्फ्यूज़ नहीं होना है। नंबर ऑफ़ टर्म्स जो होती हैं वो कि कितने टर्म्स हैं, वन टर्म, टू टर्म, थ्री टर्म, राइट। फॉर एग्जांपल जैसे अगर यहाँ पे देखा जाए पी टू एक्स स्क्वायर प्लस फाइव एक्स माइनस थ्री, तो इसमें टर्म्स कितनी है, इसमें थ्री टर्म्स हैं। नेक्स्ट क्यू एक्स वाली में एक्स क्यू माइनस वन कितनी टर्म्स है, टू टर्म्स हैं, ठीक है। तो अगर इन दोनों में डिग्री देखे जाए तो फर्स्ट वाली में डिग्री कितनी है, एक्स की हाइएस्ट पावर कितनी है, टू है, एक्सपोनेंट कितना है, टू है, तो डिग्री इसकी टू ही। क्यू एक्स वाले की डिग्री थ्री हो गई, आर वाई की डिग्री थ्री है, एस यू की डिग्री फाइव है, राइट। तो हाईएस्ट एक्सपोनेंट ऑफ वेरिएबल इज कॉल्ड द डिग्री, एंड द नंबर ऑफ टर्म्स की कितनी टर्म्स से वो पॉलीनोमियल बनाए दैट आर कॉल्ड द टर्म्स, राइट। तो टर्म्स जो डिग्री नहीं होती हैं, राइट, ये नहीं कि डिग टर्म्स गिन लेनी है कि हाँ इसकी चार टर्म्स है तो इसकी चार डिग्री, फोर डिग्री हो गई, नो दैट इज़ रॉन्ग। सो दिस इज ऑल अबाउट टुडे वी हैव व्हाट वी हैव डिस्कस्ड, एंड रिमाइंडर थ्योरम हमने डिस्कस किया है कि रिमाइंडर थ्योरम में वही रिलेशन होता है आपका, डिविडेंड इज इक्वल टू डिवाइजर इनटू क्वोशेंट प्लस रिमाइंडर। तो रिमाइंडर थ्योरम में अगर इफ़ यू डिवाइड पी एक्स विद एक्स माइनस ए, देन जो आपका रिमाइंडर एंड आर एक्स जो होगा वो रिमाइंडर जो होगा वो जीरो होगा, देन दिस पी एक्स, देन पी इफ यू पुट द वैल्यू एक्स इज इक्वल टू ए, राइट, तो पी ए जो होगा दैट इज इक्वल टू रिमाइंडर, राइट। So using the, and we have also discussed about the zeros of the polynomial. Zero of the polynomial कुछ नहीं होता है, वो value of that is value of x which make that polynomial equal to zero. जैसे for example अगर 5x cube minus 2x square plus 3x minus 2 polynomial है, तो x की कौन सी value put करें जिससे वो जो ये पूरा polynomial zero के बराबर आ जाए, तो zero of that is called the zero of polynomial. अब यहाँ पे इन्होंने वन की पी एक्स की वैल्यू वन पुट की है, बट हेयर वी आर गेटिंग पॉलीनोमियल इज इक्वल टू फोर, तो दिस पी वैल्यू ऑफ वन इज़ नॉट द जीरो ऑफ द पॉलीनोमियल, क्योंकि ये इस पॉलीनोमियल को जीरो नहीं बना रही है, राइट। तो हमने फाइंड आउट कर लेना है कि किसके इसकी टर्म जो है वो जीरो आती है, तो दैट इज़ कॉल्ड द जीरोज़ ऑफ द पॉलीनोमियल, और ये जीरोज जो है वो रूट्स ऑफ द पॉलीनोमियल्स भी कहलाए जाते हैं। क्लियर स्टूडेंट्स? सो
आई होप द कंसेप्ट इज़ बीइंग क्लियर टू यू. एनी सॉर्ट ऑफ डिस्क्रिपेंसी यू जस्ट राइट मी अप, और इफ़ यू वॉन्ट मी टू सॉल्व योर एक्सरसाइज क्वेश्चंस आई विल डेफिनेटली सॉल्व. राइट, तो हम करेंगे और यू जस्ट गिव मी कमेंट्स अभी. सो टिल द टाइम टेक केयर ऑफ योर हेल्थ एंड दोज हु हैवंट सब्सक्राइब माई चैनल काइंडली सब्सक्राइब एंड ट्राई हार्ड फॉर योर एग्जाम्स एंड ऑल द वेरी बेस्ट, अचीव हाई स्कोर्स, विश यू गुड लक. Till the time, take care of your health. Bye-bye.